आज मैं शेयर कर रही हूँ कच्ची हल्दी का हलवा रेसिपी, जो सर्दियों के मौसम में बहुत फायदेमंद होता है। ये सर्दियों में सर्दी, खांसी और बुखार से रक्षा करता है और हमारी इम्यूनिटी को मजबूत करती है। मैंने 200 ग्राम कच्ची हल्दी ली है। इसके ऊपरी छिलके को निकाल लेंगे। अब इसके छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। पानी डालकर इसका पेस्ट तैयार लिया है। एक पैन में मध्यम आंच पर 2 बड़े चम्मच घी गर्म करें। घी में हल्दी का पेस्ट डालकर अच्छे से भून लीजिए। तब तक पकाएं जब तक कि कच्ची महक खत्म न हो जाए और हल्दी से खुशबू न आने लगे। अब इसमें जितनी हल्दी ली है उसकी आधी गूड़ डालेंगे और इसे 5 मिनट तक पकाएंगे। तब तक पकाएं मध्यम आंच पर। लगातार हिलाते हुए पकाते रहें जब तक कि मिश्रण गाढ़ा न हो जाए और पैन के किनारों को छोड़ने न लगे। कच्ची हल्दी के उपयोग के कारण इस हलवे का स्वाद अनोखा होता है और माना जाता है कि हल्दी के सेवन से स्वास्थ्य लाभ भी होते हैं। इस पौष्टिक और स्वादिष्ट हलवे का आनंद लें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।